वेलकम बैक टू माय चैनल। तो समस्त को मो तरफ गुड मॉर्निंग। कारण आज आम बाहर सकाल सकाल मॉर्निंग रे देखो सनराइज भी हो केते सुंदर देखा जाए सूर्य। तो आज आम जाऊँ टे भुवनेश्वर जेहेतु मो हजबैंड टे बिजी अच्छा से छुट्टी नहीं पारे से आम जाऊँ ट्रेन रे। तो मो भाई मो पुओ कारण आम टे इम्पोर्टाट काम अच्छी तो जाऊँ। तो आसु आसको आम लेट भी हो गलानी कारण देखा ट्रेन अच्छी ना कारण आम भुवनेश्वर जीवु। तो जदि भुवनेश्वर ट्रेनटा मिलबनी तो आम पूरी ट्रेन रे जीवु खोर्धार ओह्ल जीवु। तो देखा जाए कौन हो सब लेट मो हजबैंड तो से लेट उठिले कारण एबे तो 45 ट्रेन छाड़ू मैंने 45 43 44 होगलानी। तो जाके पहुँच पाते तो टोटाली ही आसे ना। तो मुझे जहाँ कहती से आम जस्ट आम स्टेशन रे पहुँचू ट्रेन छाड़देला। तो आम इना वेट कर नेक्स्ट ट्रेन को जोटा कि पूरी जाऊँ नुआगाँव। तो ये आम सब वेट कर बहुत सारा लोग देखते बहुत भिड़ अच्छी कारण मुझे शुणी बहुत भिड़ हो जाए संडे मे भी बहुत बड़े संडे ना मंडे कारण समस्त आसता पुणी जे जार वर्क प्लेस को फेरी जाते से भिड़ रुए। तो आम कि समय वेट कराया 7:30 बेलू ट्रेन आसला आम ट्रेन में बस ट्रेन पूरा फांका एत भी गहली मैंने गहली ही ना कहले चले बहुत ही फांका अच्छी। तो चलू आम तो आम आसिक पहुँच गले खोर्धा स्टेशन रे। तो आम एपटे सीढ़ी चढ़ी सेपटे साइड माने रोड साइड को जीवु। आठी मोर बहुत सारा मेमोरी अच्छी कारण मुझे जो कॉलेज पढ़ी तो बापा ट्रांसफर हो तो मुझे खोर्धा ट्रांसफर हो तो मुझे भुवनेश्वर कॉलेज जाऊँगी बीजेपी कॉलेज। तो मुझे अप एंड डाउन करी डेली माने मो कॉलेज आसवा। तो बहुत सारा मेमोरी अच्छे बहुत ही बढ़िया लगे सकाଳେ जाओ क्लास व्लास सारिक आस एत भी दूर नहीं 15-20 मिनट मात्र टाइम लगे। बाकी है कि ट्रेन थीबार अच्छी ट्रेन थी बेसी टाइम भी लगे 15-20 मिनट में घर पहुँची जाए। तो ये आम जाऊँ मत सब सब से मेमोरी मैंने सब मन पड़े मैंने से सब जिन सब आउे भाविली पापा जो क्वार्टर थी तो भाविली जाऊँ बुलिक आसबि से क्वार्टर पाखे कौन केमती अच्छी। तो इना टे मुझे जाऊँगी से गोटे साई बाबा मंदिर थी एत बढ़िया लगे मैंने मत बहुत ही बढ़िया लगे से घरटा मैंने से क्वार्टरटा सैड्रे साई बाबा सकाल पहले साई बाबा भजन बाजुव मैंने बहुत ही पॉजिटिव भाइब मैंने तुम घर मैंने जिते जहाँ होता गोटे मैंने सका पूजा हो सन्ध्या घंटी बाजुव मैंने एत पॉजिटिव भाइब से कहते टेंशन ही लगे मैंने जिते प्रोब्लेम था टेंशन ही लगे सब मैंने भल ही लगे। तो ये बोलते साई बाबा कि गोटे चलता कौन पादुका पूजा एमती कौन चलता। तो ये देखते सब होती सैड बहुत सारा घर था सब भंगा हो जाए सैड बस्ती भी थी गोटा सब पूरा बस्ती थी सब भांगी भाई लिविंग लिविंग रूम बढ़िया हो जाए आंब अच्छे आंब हो आंब जो खाऊले मिठा पटे हाँ हाँ चले मैंने ये सब थे ये गछटा थिला निंब गछ हाँ किए गोटे SCH बेहरा रोच सेक्शन इंजीनियरिंग बापा भाई। तो यही घरे रोलु आम क्वार्टरटा बहुत ही बढ़िया लगे बहुत बड़ा बाउंड्री अच्छी आने पुराना कालिया जो अंग्रेज मान जो रोते से रोते यहाँ अंग्रेज मानकर ये रोला ऑफिसर क्वार्टर आउ साइड के छोट छोट घर था से गुड़ा सब अंडर जो मैंने इंडियन सब कम करते सब रोते। तो ये जी ऑफिसर ये क्वार्टरटा मिले। तो ये बहुत सारा मेमोरी मैंने मन पड़गला मैंने मेमोरी कहते कौन कहि आ जानी ही पारनी। तो ये घरे पूरा आम रही ना मस्त क्वार्टर हाँ ये सब घर थे रेणु हरिका रोते कुछ नहीं है वहाँ पूजा खत्म हो गया। हाँ जाऊ से देखो छुई फड़ी छुई होता हाँ पासपोर्ट कर
आम सब आम ऑटो जाके सब कम सब सारिकी आम एना जाऊँ टिके मार्केट बिल्डिंग बहुत थकी जाइए आम सका पूरा आसलुणी तो भुवनेश्वर आसचु मैंने टिके शॉपिंग करिया कौन टे किणाकिणी करके नहीं जावा तो बहुत दिन पर मार्केट बिल्डिंग देखिली कारण आम भुवनेश्वर ही रोलु तो भुवनेश्वर आम जटनी ट्रांसफर होती तो भुवनेश्वर मार्केट बिल्डिंग मैंने मो बेस्ट फ्रेंड आम दुजन करते मैंने डेली कहले चले डेली आसवा डेली मैंने सप्ताह 2-3 थर आम जमती आसू आउ किसी ना किसी किणिकी लेकिन जाऊ खाई जाऊ बस आमर यही कम ही था तो से सब मेमोरी भी मो सांग सहित मन पड़ी बहुत मन पड़ी पैसा नहीं डोरी में तो जाते हो डोरी कौन है तले बस तापर आम आसलु मैक्स मैक्स हूँ मो फेवरेट कारण मत आगु मतलब मैक्स ड्रेस बहुत ही भल लगे बहुत ही सिंपल थाए मैक्स बहुत भल लगे मैक्स रिलायंस ट्रेन ये दुईटार मतलब बहुत ही भल लगे तो बहुत ही सिंपल थाए मतलब सिंपल पिंधा बहुत भल लगे तो शॉपिंग सारिक आम आसीगलु पुणी स्टेशन कारण ट्रेन टाइम अच्छी 6:40 बट 6:40 हो 7टा हो 7:15 होगा ट्रेन आसबार ना धर ना तो फाइनाल में एत वेट करिका 7:30 बेलू ट्रेन आसला तो आम एने ट्रेन में बस जाइए मो पु ये पूरा थकी भी जाइए अधा शोई पड़ा पुणी उठी पड़ी ट्रेन टे खाली अच्छी भाव तक कौच शोपड़ से शोन जबरदस्ती बसी तो आम सब ये बसीचु तो आम स्टेशन आसी तो ये हजबैंड मोर नबाक आसते तो आम एना जाऊँ गाड़ी में तो घरे रोसे तो ना बाटर को खाई देके जीवु तो आम जाऊँ गार्डन रेस्टोरेंट से खाइबू और घर को जीवु आज यदि ब्लॉग आपको भल लगे प्लीज सब्सक्राइब लाइक करूँ पाखे बेल आइकन क्लिक कर दिंतु थैंक यू सो मच।